Hello, everybody. Welcome to Wildfire Poet Readings. And today we bring to you brief conversation among various ice cream flavors. And they're just discussing and debating about who is favorite among them all. So, first to go in is vanilla ice cream. Vanilla. सबको हाई एंड फ्लेवर चाहिए होते हैं जब कोई और उनको आइसक्रीम खिला रहा होता है, लेकिन जब खुद आइसक्रीम खिलाने की बात आए तो मेरी ही याद आती है स्ट्रॉबेरी। मेरे को तो तब भी याद नहीं करते जब मिल्क शेक में मिक्स करनी होती है, तभी मेरी याद आती है, वरना तो चॉकलेट। आई एम एवरीवन्स फैंटेसी, जस्ट बी लाइक मी। बटरस्कॉच और डेवलप एंड नीश मार्केट लाइक मी। गरीबों लेवल अप करो। गुआवा, दैट्स ऑल रबिश। फेकर्स मत बनो, जैसे हो वैसे रहो। जैसे तुम होगे तभी तो लोग तुम्हें वैसा पसंद करेंगे। टूटी फ्रूटी, होल्ड माई फैमिली कप डियर। जब भी मेरा नाम आता है तो किड्स एंड ओल्डीज को क्या सबसे क्रेविंग, क्या सबसे टेस्ट करने का मन करता है? Cassata, me. Thank you, everybody. We'll try to bring more such interesting conversations for you. Keep reading and keep watching and stay safe.